بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك تعلم ما نخفي وما وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء وما يخفى الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر
فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. السلام علیکم ناظرین, آپ کا میزبان خاور عظیم قادری آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور 28 رمضان المبارک کی افطار ٹرانسمیشن ہے اور خوبصورت لمحات میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گفتار و کردار پر آج ہم گفتگو کریں گے. حسن معاشرت کے لیے اخلاق کا کیسا ہونا ضروری ہے, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے کہ جس کا اخلاق بہتر ہے. اللہ نے اپنے نبی کونین کے سلطان نبیوں کے امام احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خلق عظیم ایسا خوبصورت پیکر بنا کر بھیجا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تکلم نے, ان کے نطق نے, ان کی گفتگو نے, ان کی گفتار نے اس انداز میں دلوں میں انقلاب پیدا کیا کہ 360 خداؤں کو ماننے والوں کے دلوں اور کانوں میں اس انداز میں گفتار مصطفیٰ نے اثر چھوڑا کہ وہ ایک خدا واحد کے حضور سر بسجود نظر آئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تکلم میں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتار میں ایسی چاشنی, ایسی حلاوت کہ جو سنتا پھر سننے کے لیے اس کے کان ترستے کہ پھر وہ لبھائے متبرکہ متحرک ہوں اور وہ خوبصورت کلام نور کانوں کی زینت بنے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتار کانوں کے ذریعہ دل میں اترتی اور دل کی دنیا بدل جاتی اور وہ دل دلدار کائنات کی محبت کا حرم بن جاتا. اب فی زمانہ اگر دیکھا جائے تو ہمارا انداز گفتگو اور ہمارے رویے کچھ ایسے ہیں کہ ہم اور ہمارے رویے اور ہماری گفتار یہ فیصلہ کرتی ہے کہ رشتوں اور تعلق اور دلوں میں فاصلے قائم ہو جائیں. لیکن ایک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا تکلم ہے, ایک ان کا انداز گفتگو ہے کہ کوئی اپنا ہے یا غیر ہے, آپ کا کلام اس درجہ پر تاثیر ہوتا کہ آپ کی محبت میں وہ گرفتار ہو جاتا. ایک ہم ہے کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا تکلم دیکھیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگو نے سب کو اپنی محبت پہ مبتلا کر دیا. آج بہت بڑا المیہ ہے اور ہمارے معاشرہ میں عدم برداشت کی فقط وجہ یہی ہے کہ ہمارے لہجوں میں ترش اور تلخیاں بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں. وہ کسی شاعر نے کیا عجب کہا تھا کہ جو باتیں پی گیا تھا میں وہی باتیں کھا گئی مجھ کو. یہ گفتگو جو ہے, یہ الفاظ جو ہیں, یہ دانت رکھتے ہیں اور یہ کاٹتے بھی ہیں. ہمارے لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور آپ کا کردار اور آپ کی گفتار بہترین رہنمائی کرتی ہے کہ ہمیں لہجوں میں کس انداز میں مٹھاس لانی چاہیے, ہماری گفتگو میں, ہمارے لہجہ میں وہ کون سا خوبصورت ایسا عمل ہے کہ جس کے ذریعہ سے ہم دلوں کی دنیا فتح کر سکتے ہیں. اس کے لیے بہترین جو ہے رہنمائی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کرتی ہے. دعا ہے کہ ہم سب اپنے لہجوں میں اس انداز کو اختیار کریں جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا, تاکہ معاشروں میں رواداری, صلہ رحمی, محبت اور ہمدردی کا وہ خوبصورت جو ہے
वो इजहार भी हो और उसको हम नाफिज होते हुए भी देखें, ताकि हुस्न माशरत की एक खूबसूरत तस्वीर जो हमारे असलाफ की थी और अहद रसालत में थी वो एक बार फिर देखना नसीब हो जाए। तो आज इस खूबसूरत उनवान पर गुफ्तगू के लिए जिस मुअज्जज़ मेहमान को हमने स्टूडियो में दावत दे रखी है, इस्लामी तालीमात पर गहरी नज़र है, उलूम दुनिया पर कमाल अंदाज में ये गुफ्तगू करने का मलका रखती हैं, हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट हैं एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से और बेशुमार कुतब की मुसन्निफा हैं और खूबसूरत लबो लहजा की हामिल हैं। गुफ्तार में खूबसूरत नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुस्न लताफत की वो कैफियत रखती हैं। यकीनी सी बात है कि आज मज़मून और मौजू भी कुछ ऐसा है और फिर आने वाली हमारी आज की इस ट्रांसमिशन की मेहमान का लबो लहजा भी ऐसा है। तो इंतहाई इज़्ज़त के लायक और एक अजीम स्कॉलर मोहतरमा डॉक्टर शाजिया रमज़ान साहिबा आज के हमारे मेहमान हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं और दुआ करते हैं कि ये खूबसूरत रमज़ान मुबारक हमारे लिए बरकतों का पेश खैमा हो और इसकी बरकत हम दोनों जहां में हासिल कर सकें। मैं सबसे पहले डॉक्टर साहब आपसे ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ये गुफ्तार और गुफ्तगू जो है ये इंसानी शख्सियत पर इसकी अहमियत क्या है और इसके तासुर जो हैं वो दूसरे अहबाब में किस तरह मुंतकिल होते हैं। ना बदहु व नसल अला रसूल करीम औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं 9 चैनल के इंतज़ामिया और उनकी प्रोडक्शन टीम का शुक्रिया अदा करती हूँ कि जिन्होंने मुझे इस खूबसूरत टॉपिक पे बात करने के लिए दावत दी जी। और जैसे कि अभी आपने बताया है कि हम आज किस हस्ती के अंदाज़े गुफ्तगू पर बात कर रहे हैं जी। तो उसके लिए तो मेरे पास अल्फाज नहीं हैं, तो उनका तो जो अंदाज़े गुफ्तगू है फूलों जैसा है सुभान अल्लाह। तो लेकिन जहाँ तक बात है कि इंसान की पर्सनैलिटी के ऊपर गुफ्तगू बहुत गहरा असर रखती है, और जैसे कि एक शेख सादी ने भी कहा है कि जब कोई इंसान बोलता है तो उसके हुस्न व कबाह का पता चलता है, जब तक एक इंसान चुप रहता है उस वक्त तक उसका पता नहीं चलता, बोलता है तो फिर पता चलता है। और जैसे कि हज़रत अली का भी एक कॉल है, अखलाक एक दुकान है और ज़बान इसका ताला है, और जब दुकान खुलती है तो फिर पता चलता है कि ये दुकान सोने की है या कोयले की है। अच्छा अच्छा वाह। और इसी तरह हज़रत अली का एक और भी कॉल है कि ज़बान जो है वज़न के एतबार से तो बहुत हल्की चीज़ है, मगर बहुत कम लोग इसे संभाल कर रखते हैं। तो इसी तरह जब एक इंसान बोलता है तो उसका पता चलता है कि उसका मिजाज क्या है, उसकी शख्सियत की जो आईनादार है वो उसकी ज़बान है। तो इसलिए हम जब देखते हैं कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे सहाबा इकराम का तर्ज़ अमल क्या था, कि मतलब वो बहुत ज़्यादा नहीं बोलते थे कि फजूल बोलते जाएं, उनका ऐसा नहीं था। और जब हम बात करते हैं नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो उनके तो जो जैसे किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि अल्फाज आयते हैं ला ला ला। तो फिक्रे गुफ्तगू हैं, गोया के बोलता हुआ कुरान है मुस्तफ़ा। सुभान अल्लाह। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो अंदाज़े गुफ्तगू ये था जी। इस्लामी तालीमात को अगर हम देखें तो हमें गुफ्तगू के क्या आदाब सिखाती है इस्लामी तालीम? जहाँ तक हम इस्लाम की बात करते हैं तो इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाबता है यार जी, बेशक जी, और ज़िंदगी के हर शोबे में हमारी रहनुमाई करता है जी। तो जहाँ पर हम बात कर रहे हैं इस्लाम के पैरामीटर्स में, तो हम ये देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या थी, आप किस तरह से रुक रुक कर ठहर ठहर कर गुफ्तगू करते थे, और जिस तरह हज़रत आयशा सदीक़ा ने ख़ुद फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अंदाज़े तकल्लुम था वो क्या था, वो इस तरह से था कि जब आप बोलते थे तो कोई चाहता तो बेशक आपके अल्फाज काम करना चाहता तो वो कर सकता था। और इसी तरह आप ये नहीं करते थे कि बिला ज़रूरत बोलते, और दूसरी सबसे बड़ी बात ये थी कि आप सामने जो इंसान बैठा हुआ है उसको मद्देनज़र रख कर बोलते थे, उसकी फहमो फरासत को सामने रख कर बोलते थे, बल्कि आपने खुद फरमाया कि मैं सामने वालों की फहमो फरासत को सामने रख कर बात करता हूँ। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि जहाँ पर आपने ज़ोर देना होता था आप उस चीज़ को दोहराते थे, तकरार करते थे, और ये भी एक हदीस से साबित है कि आप उस चीज़ को 3 दफ़ा बोला करते थे। आपने अपने बारे में खुद फरमाया
کہ مجھے جوام الکلم بنا کر بھیجا گیا، کہ مطلب مجھے ایسے الفاظ دیے گئے کہ جو تعداد میں کم ہیں لیکن جی اپنے معنی میں جامعیت رکھتے ہیں۔ اور جیسے کہ ابن قیم نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو گفتگو ہے وہ تین چیزوں پر مبنی ہے، جاذبیت، کاملیت اور جامعیت پر مشتمل ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا خوبصورت انداز ہے اور کیا خوبصورت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گفتار کے حوالے سے احباب کا جو ہے وہ دیکھنا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا لب و لہجہ کس انداز میں رہنمائی کر رہا ہے۔ محترمہ، میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتار پر بات ہو رہی ہے اور وہ معاشرہ جو 360 خداؤں کو ماننے والا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتار نے اس انداز میں ان کی دل کی دنیا بدلی، اس انداز میں دل کی دنیا بدلی کہ وہ احباب ایک خدا واحد کے حضور سر بسجود نظر آئے۔ اور پھر دربار مصطفیٰ کا عالم کو سیرت کی کتب میں ملتا ہے کہ حضرات صحابہ کرام جب سرکار گفتگو فرماتے تو اس انداز میں ماہویت کا عالم ہوتا کہ پرندے آتے ان پر بیٹھ جاتے اور اڑ جاتے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگو میں ایسی لطافت تھی، بالکل ایسی۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے انداز تخاطب کے حوالے سے جو آپ فرما رہی ہیں تو ہمارے ناظرین کو بتائیے گا، یہ میرے لیے بھی آج بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ آپ اس انداز میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لب و لہجہ پر گفتگو کر رہی ہیں۔ تو سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک حدیث سناتی ہوں۔ جیسے حضرت حسن نے ایک دفعہ اپنے ماموں حضرت ہند ابی حالہ سے سوال کیا کہ آپ ویسے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت زیادہ اور صاف بیان کرتے رہتے ہیں، تو آج مجھے ان کے انداز خطابت کے بارے میں تو بتا دیں۔ تو اس پر کہ وہ کس طرح سے گفتگو کرتے تھے، یہ الفاظ تھے، تو اس پر انہوں نے جواب دیا کہ ایک تو وہ ہر وقت غمگین رہتے تھے، اپنی امت کے بارے میں سوچتے رہتے تھے، دوسرا خاموش رہتے تھے، ضرورت کے علاوہ نہیں بولتے تھے، اور جب بات کرتے تھے تو جب کوئی بات کر رہا ہوتا تھا تو پورے دھیان سے سنتے تھے، یہ نہیں کرتے تھے کہ، اور اسپیشلی جو بات ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھی کہ جب کسی نے کوئی بات کرنی ہوتی تھی تو صرف چہرہ نہیں کرتے تھے، پورا سینہ اس کی طرف موڑ کر کے اس سے پوچھتے تھے، پوری توجہ سے سنتے تھے۔ اور اسی طرح پھر جب کوئی دوسرا انسان دوسری طرف سے پکارتا تو صرف یہ نہیں کرتے تھے کہ ایسے ہی آنکھیں گھما دی، نہیں، پورا سینہ پورا اس کی طرف الٹتے تھے، تو پھر دھیان سے ان کی گفتگو سنتے۔ اور اگر کسی نے کان میں بات کرنی ہوتی تو جب تک وہ بات نہیں کرتا آپ پیچھے نہیں ہٹتے تھے، کسی کو بلانا ہوتا تو آپ انگلی کا اشارہ نہیں کرتے تھے، آپ پورے ہاتھ کے اشارے سے بلاتے۔ اور اگر کسی بات پر آپ کو حیرانی ہو جاتی تو آپ تعجب سے ہاتھوں کو یوں مومنٹ دے دیا کرتے تھے۔ اور اسی طرح آپ کا ایک اور اندازی گفتگو بھی تھا کہ بات کرتے ہوئے آپ اس طرح سے کرتے تھے کہ اپنے بائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر دائیں ہاتھ کے انگوٹھے کو اس طرح سے ملاتے رہتے تھے۔ اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت تھی، اور بعد میں آنے والے صحابہ نے بھی اس سنت پر عمل کیا۔ اور اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انداز گفتگو کے بارے میں جیسے حضرت ام مابت کا ہے، وہ کتنا خوبصورت واقعہ ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر ہجرت کیا تو راستے میں کچھ دیر کے لیے ان کے گھر قیام کیا، سبحان اللہ، تو ان سے کہا کہ کھانے کے لیے گھر میں کچھ ہے، جی جی، تو اس پر انہوں نے جواب دیا کہ گھر میں تو کچھ نہیں ہے، اللہ، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کونے میں ایک بکری کھڑی ہے، اگر اجازت ہو جی تو میں اس کا دودھ دھو لوں۔ تو اس پر وہ فرماتی ہیں کہ جی اس کے تو دیکھو ہڈیاں ہی ہڈیاں نظر آ رہی ہیں، ہڈیوں میں گوشت ہی نہیں ہے، میری طرف سے اجازت ہے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سنی تو حضرت ابو بکر صدیق اس بکری کو لے کر آئے، تو وہ جیسے ہی لے کر آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دست شفقت، دست رحمت، دست برکت رکھا، تو بکری کے تھنوں میں دودھ آ گیا، تو آپ نے خود بھی پیا، ایون انہوں نے بھی پیا، اور ایون ان کے گھر کے جتنے بھی برتن تھے سارے کے سارے اس دودھ سے بھر گیا۔ شام کو جب ان کا خاوند آیا تو پوچھا آج گھر میں کوئی آیا تھا، تو انہوں نے نام نہیں پوچھا تھا، تو کہا ہاں ایک شخص آیا تھا، اور اپنی طرف سے کر لیا کہ اس کا نام ہوگا مبارک، خود سے بنا لی کیونکہ آنا مبارک تھا، دستے مبارک لگا، برکتیں نصیب ہو گئی، اس وجہ سے انہوں نے نام بھی مبارک رکھ دیا۔ تو اس پر وہ کہتے ہیں، اچھا مجھے ان کا حلیہ تو پتا، تو اس پر وہ کہتی ہیں وہ
देखने में जैसे दूर से खूबसूरत थे वैसे नजदीक से भी खूबसूरत। अमूमन ऐसा होता है कि जो दूर से खूबसूरत नजर आता है नजदीक से नजर नहीं आता, या नजदीक से होता है तो दूर से नजर नहीं आता। तो उन्होंने कहा नहीं, वो नजदीक से भी खूबसूरत और दूर से भी खूबसूरत, और जब खामोश रहते थे तो चेहरा पूर्वक, और जब बात की तो चेहरा पुर नूर, और फरमाया आवाज में इतनी हिलावत और शीरीनी और इतनी मिठास के जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने तो मुबारक बोला ना, तो उन्होंने कहा जब वो बोलते थे तो ऐसे लगता था कि मोतियों की लड़ी में से मोती गिर गिर कर नीचे गिर रहे हैं। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज़े गुफ्तगु था। अब आप ये देखें कि सारे पैगंबरों ने कहा या रब, लेकिन जब नबी ने कहा तो सूरत अल-ज़ुख़रुफ़ में अल्लाह ताला ने फरमा दिया नबी हमने तेरे या रब कहने की कसम खा ली। तो इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लहजा मुबारक में शीरीनी, हिलावत और जो मिठास थी, इवन दोस्त तो दोस्त, दुश्मन भी उनकी तरफ माइल हो जाते थे। अब ये देखें कि कहाँ किस तरह उन्होंने मक्का हिजरत की और किस तरह वहाँ लोग उनकी तरफ माइल हुए सिर्फ उनके इस जबान की वजह से, उनके हुस्न खिताब की वजह से वो मुतासिर हुए, उनके किरदार की वजह से, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ माइल होना शुरू हो गया और गिरोह दर गिरोह लोग इस्लाम कबूल करना कबूल कर रहे हैं सरकार की गुफ्तार की बरकत से। सुभान अल्लाह, क्या मिठास है, क्या हलावत है और क्या लताफत है हुजूर अलैहिस्सलाम के अंदाज़ी गुफ्तगु में। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हुजूर अलैहिस्सलाम की गुफ्तार के हवाले से गुफ्तगु हो रही है और ऐसी खूबसूरत गुफ्तगु हो रही है कि महसूस ही हो रहा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की गुफ्तार और उनके किरदार पर हम गुफ्तगु कर रहे हैं, लेकिन आप मदीना शरीफ से हमें मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं और अल्फाज की रसद है जो हमें नसीब हो रही है, उनके कलाम की मिठास और हलावत नसीब हो रही है, एक अजब कैफ है जो रूहानी तस्कीन का सबब बन रहा है। हमारे नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मुख्तसर ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। मौजूद नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपकी खिदमत में सलामी अकीदत पेश करते हुए खुश आमदीद कहता हूँ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते वाले सिफ़ात और आपकी गुफ्तार और आपके किरदार के हवाले से गुफ्तगू हो रही है। इमाम कहते हैं कि लब पे आ जाता है जब नाम जनाब, मुँह में गुल जाता है शहद नायाब, वजद में हो के जहाँ बेताब, अपने लब चूम लिया करते हैं। कि हुजूर अलैहिस्सलाम का नामी नामी इसमें गिरामी जब लबों पर रहता है तो ऐसे लगता है किसी ने शहद नायाब घोल दिया हो, और फिर फरते मुसर्रत से जो है वो लबों को चूमते हैं तो वो मिठास महसूस करते हैं। मियाँ साहब ने क्या खूब कहा, पंजाबी अदब का एक खूबसूरत मीनारा नूर है, और कहते हैं कि कख सवाद नामी श्री अंदर ते खंडा भी चक डिठियाँ, दुनिया दी सब शायवा नालों गल्लां सोने दियाँ बिठियाँ। हजूर बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजी शकरा फरमाते हैं कि शक्कर खांड गुड़ निबात माखियों माजा दुध सबे वस्तु मिठियाँ पर सोना न पुजन दुध। कहते हैं कि शक्कर चीनी गुड़ शहद दूध ये सब चीज़ें मीठी हैं, लेकिन इन सब से ज़्यादा मिठास यार के लहजे में है। क्या खूबसूरत वो गुफ्तगु होगी कि एक पंजाबी के शायर ने यहाँ तक कह दिया कि ऐसी बोली वो बोलिया सोना अपनी बोली ते लाले आसानो। क्या खूबसूरत हुस्न तकल्लुम होगा। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात को अगर देखा जाए, अल्लाह ने तमाम अंबिया को मुहतरमा मोजज़ात देकर भेजा और हुजूर अलैहिस्सलाम को सर तापा मोजज़ा बनाकर भेजा। तो हुजूर अलैहिस्सलाम सर तापा मोजज़ा है, तो आपकी गुफ्तार भी मोजज़ा है, और ये कैसा मोजज़ा है। सबसे पहले तो मैं बात करूँगी उनके खुतबों की तरफ, ठीक है, कि उनका तो जैसे कि उनके खुतबों की हैबत पे लाखों सलाम। वाह वाह, तो जैसे तेरे आगे यूं है दबे लचे आया फुसहा अरब के बड़े बड़े, सुभान अल्लाह। तो जैसे हजरत जाबिर बिन समरा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबात मैंने सुने,
उनके खुतबात कोई बहुत ज़्यादा लंबे नहीं होते थे। जैसे अब हमारा अलमिया है कि हमारे जब कोई बात करता है तो हम बड़ी लंबी कर देते हैं, ठीक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं करते थे, वो देखते थे कि मेरे सामने कौन है, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, बूढ़े हैं, औरतें हैं, उस सामने वालों को, जैसे इससे पहले भी मैंने बताया कि जो सामने है ना उसके अकॉर्डिंग बात किया, और इसी तरह उनके खुतबे भी तवालत पर मुश्तमिल नहीं होते थे। आप उसकी वाज़े तो मिसाल देख लें, खुतबा हजतुल विदा देखें, कितना खूबसूरत खुतबा जो उस दौर के इंसान के लिए भी था और आज के दौर के इंसान के लिए भी है, जो मंशूर हयात है, और वो ता क्यामत ऐसा ही रहेगा। देखे जो जो कुछ हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर फरमा दिया, वो उसूल दे दिया हमें, बुनियादी इंसानी हकूक का चार्टर दे दिया, ठीक है ना, कि हमने कैसे रहना है। लेकिन वो खुतबे, उस खुतबे को भी आप देख लें, वो भी कोई बहुत ज्यादा तवालत पर मबनी नहीं था। अब उस उनके खुतबों के अंदर ये देखें कि अल्लाह, अभी जैसे आपने मुझसे पूछा है कि मौजाना, तो ये इस तरह का मौजा था कि उनकी आवाज़ में तासीर थी, ठीक है, जैसे हजरत अस्मा बयान करते हैं, उनसे रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अजाब कब्र पर और आलम बरज़ख पर बात की। फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गुफ्तगू फरमा ही रहे थे, सुनने वालों पर एक रिक्कत तारी हो। इसी तरह हजरत अनस फरमाते हैं कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह खुतबा फरमा रहे थे जी। तो बात करते करते आपने फरमाया, ऐ लोगो, जो कुछ मैं जानता हूँ अगर तुम लोग जान लो ना तो तुम लोग हंसोगे नहीं, अच्छा, रोते रहोगे। अल्लाह, ये कहने की देर थी कि सब लोगों ने रोना शुरू कर दिया। मस्जिद नबवी में खुतबा दे रहे हैं, खुतबा देते देते फरमाया, ऐ लोगो, अपने रब से डरो, ठीक है, तुम सब तो आदम की औलाद हो, आदम मट्टी से बने हुए हैं, तुम लोगों के पास दो दिरहम है, किसी के पास खजूर है, जो कुछ भी है अल्लाह की राह में दे दो। ये सुनने की देर थी, इवन सहाबा कराम के पास जो जरूरत से ज़ायद पहनने के भी कपड़े थे वो भी उन्होंने अल्लाह की राह में दे दिए। आप ये देखें कि ये कितनी तासीर थी अल्लाह की तरफ से। और एक और मौजा, जैसे कि जितने भी नबी और रसूल आए सब खूबसूरत थे, ठीक, खुशवास थे, सही। लेकिन जब बात आती है इमामुल अंबिया की जी, तो वो सबसे ज्यादा खूबसूरत और सबसे ज्यादा उनकी आवाज खूबसूरत, सुभान अल्लाह, और उनकी आवाज के अंदर इतनी बुलंदी थी, जब गुफ्तगू फरमाते थे तो चेहरा मुबारक सुरख और आवाज अपने आप बुलंद होना शुरू हो जाती। सुभान अल्लाह। हजरत आयशा फरमाती हैं कि एक दफ़ा मस्जिद में गए, मस्जिद नबवी में, तो वहाँ दाखिल हुए, खुतबा देने लगे, मिंबर मुबारक पर तशरीफ ले गए, कहा लोगों बैठ जा, अच्छा। हजरत अब्दुल्ला बिन रवाह दूर किसी जगह थे, उन्होंने सुन लिया, वहीं पर बैठ गए। सुभान अल्लाह। इसी तरह हजरत अब्दुर्रहमान बिन माज फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मीना में खुतबा दिया तो जो लोग दूर थे उन्होंने भी उसी तरह सुना जिस तरह करीब वाले ने सुना। फिर उसकी वाज़े मिसाल देखें कि देखें ये कितना बड़ा मौजा है अल्लाह की तरफ से कि हम लोग माइक के बगैर गुजार। अब आप मस्जिद में चले जाए माइक है, वरना एंड तक आवाज नहीं जाएगी। अब ये देखें खुतबा हजतुल विदा दे रहे हैं, कितने लोग हैं, 1,40,000। तो इस पर सहाबा कराम फरमाते हैं कि जैसे करीब वाले ने सुना है वैसे ही दूर वाले ने भी सुना। हुजूर की गुफ्तगू का एजाज है, ये एजाज है और ये मौजा है। इसलिए मैंने कहा कि जो चीज अल्लाह ताला ने हमारे नबी को दे दी थी वो उससे किसी पहले और के किसी नबी को नहीं देगी। डॉक्टर साहब ये बात देखिएगा कि मैं किसी से कलाम करूँ, कोई जैद बकर किसी से कलाम करे, कोई हुक्मन कह दे या ये बात तामील के लिए कह दे कि ये आपने करना है, तो ज़रूरी नहीं है कि सामने वाला उस बात को कबूल करे और उस पर वो अमल भी करे। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू का ये एजाज था, ये मौजज़ा था कि हुजूर जब कलाम करते थे तो जिस्म के साथ साथ रूह भी उस इरशाद को कबूल करती थी। बिल्कुल ऐसा और ही यक जा जो है वो लब्बैक कहती थी। बिल्कुल ऐसा ही है। सुभान। और ये देखे ना
कि ये तो ऐसा ही है ना कि नबी हमारे जो नबी थे जी जी वो शाहरे कुरान थे, अल्लाह वो कुरान पाक में भी है ना कि वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते थे, ख्वाहिश नफ्स से कुछ नहीं, बल्कि जो कुछ होता था वो वही है। तो वो जैसे इससे पहले भी मैंने कहा कि बोलता हुआ कुरान है मुस्तफा, उनकी जुबान पर खुदा बोलता, खुदा बोलता था, बल्कि जो कुछ वो कहते थे वो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने नाजिल कर दिया, उन्होंने अपने नुतके रसूल अपने अमल से साबित कर दिया, और जो उनका कॉल फेर देखे, और ये देखे कितना बड़ा मौजा है। अब आप दूसरे भी नबियों की रसूल, अब हैरत होती है कि उनकी जिंदगी का हर चीज वैसे ही जिंदा है, महफूज है, और हम उस पर अमल कर सकते हैं। लेकिन ये अलग बात है कि हमारी बदकिस्मती है कि हम उस तरफ नहीं जाते। तो हम जैसे कि बात कर रहे थे, और सबसे बड़ी बात उनके मौजात की हम बात आवाज की, तो आपने अपने बारे में खुद फरमाया कि मैं अरबों में सबसे ज्यादा फसीह बलीग गुफ्तगू करने वाला हूं। एक दफा और अच्छा, उनकी गुफ्तगू का असर जी उस वक्त जो आम लोग थे उन पर भी बहुत होता था, जिसको समझ। एक शख्स झाड़ू दे रहा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू सुनी, तकरीर सुने, आकर दायरा इस्लाम में दाखिल हो गया, कलमा पढ़ लिया, नबी की खिदमत में पेश हो गया। अब फिर आप ये देखें, एक दफ़ा हजरत अबू बकर सदीक फरमाते हैं, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं पूरे अरब में फिरा हूँ, मैंने बहुत सारे लोगों को सुना है, शोरा को सुना है, लेकिन आपकी जो बात है ना, जब आप बात करते हैं, जो आपका गुफ्तगू का अंदाज है वो किसी और का नहीं है, जो आपका खताबत का अंदाज है, तो उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, मुझे फसीह और बलीग बनाकर भेजा गया है, मैं खानदान कुरैश में पैदा हुआ और मेरी परवरिश कहाँ पर हुई, कबीला बनु साद में, तो मैं वहाँ गया, मैंने वहाँ का लबो लहजा सीखा, तो इसलिए मैं अल्लाह की तरफ से ये भी चीज़ थी कि वो सबसे ज़्यादा फसीह बलीग गुफ्तगू करने वाली हस्ती थी। अच्छा डॉक्टर साहब, ये देखिए कि हजरत मूसा ने अल्लाह ताला के दरबार में दुआ की कि रब ताला मेरी सीना को कुशादा कर दे, मेरी जुबान को वसअत अता कर दे, हजरत मूसा ने तकाजा किया, लेकिन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एजाज है कि तकाजा नहीं किया, अल्लाह ने खुद कहा, खुद कहा कि हमने आपके सीना आपकी खातिर कुशादा कर दिया। देख ले, बिल्कुल ऐसा ही है। और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ फरमाया, जो कुरान करीम में कह दिया गया, बल्कि आपने यहाँ तक कहा, देखें कि चूंकि हमारा टॉपिक गुफ्तगू के बारे में है, तो कुरान पाक की आयत भी है, कुलो लिता से हसना, लोगों से अच्छी तरह खुश उसलूबी से पेश, तो आपने फरमाया तुम लोग मुझे अपनी जबान की जमानत दो, अच्छा। जन्नत की जमानत मैं तुम्हें देता हूँ। तो इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा से हमें ये चीज़ मिलती है कि आप हमारी गुफ्तगू हमारी किस तरह से होनी चाहिए, हमें किस तरह से बात करनी चाहिए, और हमारा किरदार किस तरह से होना चाहिए, जी। ये सारा कुछ हमें एक ही हस्ती से हमें मिलता है, और वो है नबी करीम सरकार की ज़ात। अच्छा, ये देखिएगा कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अगर ज़िंदगी को देखा जाए, दो हिस्सों में तकसीम किया जाए, कबलस एलान नबूवत और बादस एलान नबूवत, तो 40 साल का अरसा है जो एलान नबूवत से कबल है, और इस 40 साल के अरसा में आपने क्या खूबसूरत तालीम फरमाई अपनी गुफ्तार और किरदार के जरिए। बिल्कुल ऐसा ही है। और फिर ऐसा इनकलाब आया कि हर कोई जो है वो इस्लाम की तरफ, देखे कैसे वो रात के अंधेरे में गए थे और कैसे फाते की हैसियत से दाखिल हुए हैं, और देखें कि कैसे वहाँ दाखिल हुए हैं, अबू सुफियान के घर के बारे में क्या हुक्म दे दिया लोगों ने, बल्कि कहा पूछा जब खुतबा हज्जतुल विदा कि तुम लोगों पता है कि आज मैं तुम लोग के साथ क्या सलूक करने वाला हूँ, तो उन्होंने कहा हमें पता है कि आप रहीम हैं, आप हमारे साथ कुछ, अब आप ये दूर क्यों जाते हैं, ये देखें कि वहशी के साथ उन्होंने क्या नहीं किया था, लेकिन देखें कि उनको भी माफ़ कर दिया, तो माफ़ी आम का ऐलान कर दिया। अब ये देखें कि जब हम इसको ले कर आते हैं जी आज अपनी असरे इस दौर में जी तो ये देखें कि हमें ये चीज़ें नहीं मिलती हमारे माशरा में। अदब बर्दाश्त की वजह मेरा ख्याल है कि यही है कि हमने नबी अलैहिस्सलाम की गुफ्तार के वो एजाज़ को हासिल करने में जो है वो नाकाम हो चुके हैं, या यूँ कह लीजिए कि पहलू तही इख्तियार की है हमने हुज़ूर अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू को अपने वजूद पर अपनी ज़िंदगियों में नाफिज नहीं किया। हम देखें, मैं ये कहती हूँ कि हम कॉल जी कहते हैं जी लेकिन हम अमल नहीं करते हैं। हम सिर्फ नबी करीम हम कुरान पाक को पढ़ते हैं, ठीक है, सवाब के लिए पढ़ लेते हैं, लेकिन जब बंद किया उस
किताब में अल्लाह ताला ने क्या फरमा दिया है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, क्या हुक्म दिया है, हम उन चीज़ों पर अमल नहीं करते। अब ज़रूरत है इस समर की कि हम उस पर अमल करें। और सबसे बड़ी बात मैं यही कहूँगी कि हमें अपनी इस ज़बान को काबू में रखना चाहिए। आज जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा हज़रत माज बिन जबल, अब देखें हज़रत माज बिन जबल कितनी बड़ी पर्सनैलिटी, ठीक है, देखें क्या जिसने क़यामत वाले दिन सारे जो उल्मा का झंडा उनके हाथ में होगा, उनको एक दफ़ा मुखातिब करके फरमाते हैं, माज मैं तुम्हें बताऊं कि पूरे दीन का खुलासा किस चीज़ में है। तो उस पर हज़रत माज ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल ज़रूर बताइए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान का यूँ पकड़ा, अच्छा। दोनों हाथों में कहा, इसको काबू में रखना, अल्लाह यही तुम्हारी पूरी शरीयत है, इसको तुमने काबू में कर लिया तो तुम्हारे पूरे दीन का खुलासा, तुम्हारे पूरे दीन का निचोड़ यही है, इसको काबू में रखना। तो अब ये देखें कि ये हम जिसको काबू में नहीं रखते, हम बिला सोचे समझे बगैर बोलते हैं, जी जी ऐसे ही, और हम क्या करते हैं इसी ज़बान से हम गीबत करते हैं, हम दिलों में बुग्ज़ रखते हैं, ठीक है, हम टॉलरेट नहीं करते, हमारा मुआशरा इंतकामी मुआशरा बन गया, हम कहते हैं ईंट का जवाब पत्थर से देंगे, कोई एक बात करेगा तो कैसे उसकी हिम्मत होगी, उसने ये बात कर दी, हम जब तक उससे हम बदला नहीं लेते हम चुप नहीं बैठे, ये हमारे रवैये है, ये इंतकामी रवैये हैं हमारे। असल में हमें इस तरह से हो जाना चाहिए, हमें सहने वाला बनना चाहिए, हमें कोई गाली दे हमें उसको बदले में दुआ देनी चाहिए, क्योंकि गाली देना मुसलमान भाई को फस्क है, कुफ्र है, लेकिन हम ये नहीं करते। हमारे साथ कोई बुरा करे हमें दरगुजर कर देना चाहिए, माफ़ करने वाला बनना चाहिए, और ये सब हम अपने अमल से कर सकते हैं, कोई कब तक हमारे साथ करेगा, ऐसे ही नहीं, हम ये सब नहीं करते। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी को एक दफ़ा मुखातिब हुए और फरमाया, ऐ अबू ज़र जी, मैं तुम्हें एक ऐसा अमल बताता हूँ, अगर वो तुमने कर लिया ना जी, तो रोज़े मैशर तेरे जैसा कोई नहीं होगा। सुभान अल्लाह। तो उस पर हज़रत अबू ज़र गफ़ारी फरमाते हैं कि मुझे ज़रूर बताइए जी। तो उस पर भी आपने फरमाया, अपनी ज़बान को काबू में रखना, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, अपनी ज़बान को काबू में रखना, और ये आपने ऐसा आपने तीन मरतबा फरमाया, देखें ये, और उसके साथ साथ फिर देखें सिर्फ ये कहने वाले और सुनने वालों ने किस तरह से अमल किया। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी देखें कि वो क्या है, उनका मुकाम था, क्या उनका मर्तबा था, लेकिन उनके बारे में ये मिलता है कि अल्लाह ताला ने उनके अंदर ऐसी हिम्मत ताकत रख दी कि महीनों महीनों वो बोलते ही नहीं थे और बहुत कम गुफ्तगू करते थे। आप ये देखें, और हम मोबाइल पे बिला ज़रूरत टाइम पास करने के लिए किसी को पैकेजेस लिए हुए हैं, पैकेज के हम कॉल कर रहे हैं, लंबी लंबी बातें कर रहे हैं, और उसके अंदर क्या होता है, हम किसी की बुराइयां करते हैं, गीबत करते हैं। अब गीबत क्या है, अब मुर्दा भाई का गोश्त खाने के बराबर है, जिना से भी बड़ा गुनाह है, ठीक है ना, अब इसकी बख्शिश नहीं है, लेकिन इसके बावजूद हम आज अपनी इस जबान की से जो बो रहे हैं, हमें नहीं पता, हम गफलत में बैठे हुए हैं, लेकिन जब क़यामत वाले दिन इस ज़बान की खेती को हमें काटना पड़ेगा, तो फिर हमें पता चलेगा कि हमने क्या बोया था उस दुनिया में और आज हम क्या काट रहे हैं। लेकिन हम इन चीज़ों को इग्नोर किए बैठे हैं, नज़रअंदाज करते हैं, हम उसके ऊपर अमल नहीं करते। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा हज़रत अनस से मुखातिब हुए और कहा, ऐ मेरे बेटे अनस, मैं तुझे एक वसीहत करूं, अच्छा। मेरी एक बड़ी अजीम शान सुन्नत है, बहुत सुनते तो देखिए हमारे नबी की बहुत ज्यादा हर अदा ही सुन्नत है, लेकिन कहा एक बहुत बड़ी सुन्नत है जी। तो अगर तुम वो कर लोगे ना जी जी। तो रोजे मैशर मैं खड़ा हूँगा और तुझे फूलों के हार पहनाऊंगा। उन्होंने अर्ज किया,
ज़रूर। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बात कह दूँ, वो सुन्नत कोई आसान नहीं है, अल्लाह अकबर, तुझे रोज करना पड़ेगा जी, तुझे रोज थकना पड़ेगा। और ये नहीं है कि एक दफा तुमने कर ली तो मामला खत्म हो गया, ऐसा कुछ नहीं होगा जी, करना तुझे रोज पड़ेगा। उस पर उन्होंने कहा, आप हुक्म दीजिए, अच्छा, मैं रोज करूँगा। ठीक। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू करता रहेगा हत्ता कि तेरी मौत वाकया हो जाए। तो और जब तूने वो अमल कर लिया ना जी, तो क्यामत वाले दिन मैं तेरे सामने खड़ा होऊंगा और मैं आगे फूलों का हार लेकर आऊंगा और मैं तुझे फूलों का हार पहनाऊंगा। सुभान अल्लाह। अब ये देखें कि हम, हमारे लिए तो हम तो अल्लाह से ये दुआ करते हैं कि हमारी जन्नत में जगह हो जी। और वहाँ नबी ने फरमाया कि मैं खुद तुम्हारा इस्तकबाल करूँगा और मेरे तुम पड़ोस में होगे। तो हजरत अनस फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल मुझे ज़रूर बताइए। तो आपने उस पर फरमाया, अपनी जबान को काबू में रखना ला, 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 ला। और दिल में किसी के लिए नफरत ना पैदा होने देना। सही, सही, और हमारे आजकल वही बात है कि हम दिलों में नफरत सजाए फिरते हैं जी, ऐसे ही है। हमारे दिलों में मोहब्बत नहीं है जी, अदावत है, ऐसे ही है। अब एक दफा सिला रहमी खत्म हो गई है, हमदर्दी खत्म। हमारे नाज़रीन को बताइएगा आज की इस रिशिस के हवाले से जो आपने गुफ्तगू की है, हमें क्या आगाज़ करना चाहिए, क्या आप पैगाम देना चाहेंगे हमारे नाज़रीन को? मैं आप लोगों को, नाज़रीन को ये पैगाम देना चाहूँगी कि हमें अपने रवैयों में जी, या हमें अपनी जो हमारी गुफ्तगू है जी, उसके अंदर फूलों जैसे खुशबू आनी चाहिए जी। सुभान। और जैसे किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि गम को सहले जाना चाहिए जी। अब इसको स्किप कर दीजिए, कोई नहीं। जैसे किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि गम को भी सहने में कुदरत ने अपना मज़ा रखा है। वाह वाह वाह। तो हमें गम को सह जाना चाहिए, ठीक है, और किसी की तरफ से दुख मिले जी, उसको बर्दाश्त कर लेना चाहिए, ताकि जो हमारा माहौल हो जी, उसके अंदर जब हम कहीं गुफ्तगू करके जाएं, फूलों जैसी खुशबू आए, उसके अंदर ताफुन ना हो। सही। और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत भी यही है, हमारी सुन्नत भी यही है। और हमारे ये जो बार बार आप लोगों से ये कहूँगी कि हम जितनी इबादत कर लें, जो कुछ मर्जी कर लें, लेकिन हम में रात को जब हम सोने लगे तो अपने इस दिलों को साफ करके सोएं, मुहासबा किया जाए, मुहासबा किया जाए। और दिलों के अंदर जो बोझ है, जैसे कि अभी चूंकि टाइम की कमी की वजह से जी, बिल्कुल ऐसे, तो जैसे आपने हजरत अबू दुजाना से मुखातिब हुए थे, अब ये देखिए बद्री सहाबी हैं, उनको भी मुखातिब करके आपने यही फरमाया था, दिल में किसी के लिए नफरत ना रखना और अपने दिल में किसी के लिए बोझ ना रखना। तो अपने दिलों में बोझ नहीं होना चाहिए, नफरतें नहीं होनी चाहिए, रंजिशें नहीं होनी चाहिए। ये ज़िंदगी बहुत थोड़ी सी है, इसको हमें उस तरह से गुजारना चाहिए जिस तरह हमारे नबी ने हुक्म दिया है। और नबी वही हुक्म देते थे जो कि कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमा देते थे। सुभान अल्लाह। मौजूद नाज़रीन, हर इंसान के वजूद में दो चीज़ें ऐसी हैं कि वो जन्नत में जाने का सबब भी हैं और जहन्नुम में जाने का सबब भी हैं। जैसे कि मोहतरमा डॉक्टर शाजिया रमज़ान साहिबा ने बड़े मुफसल अंदाज में बयान किया कि ज़बान और दिल दो चीज़ें ऐसी हैं कि ये जन्नत में जाने का ज़रिया भी हैं और जहन्नुम में भी, कि अगर दिल में बदगुमानी होगी तो ज़बान पर गीबत होगी, अगर दिल में किसी मुसलमान का हुस्न ज़न होगा तो फिर ज़बान पर उसकी तारीफ़ और तहसीन के कलमात होंगे और जन्नत में जाने का सबब होगा। बल्कि तो, अगर हम अच्छी गुफ्तगू करते हैं तो जन्नत के दर्जात पे ऊपर चलते जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो आज के इस दौर में, आज की इस तारीख में, अगर कोई चाहे कि उसका अंदाज़ गुफ्तगू अच्छा हो और ख़ूबसूरत हो, तो बेहतरीन खुल्क अज़ीम के पैकर जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे सामने है। अल्लाह करीम हमें अपने लहजों में हलावत लाने की, मिठास लाने की और रवादारी के साथ, सिला रहमी के साथ हुस्न माशरत में अपना हिस्सा जो है वो शामिल करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। एडवर्ड साहब, साहिबा, बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लाएँ। मौजूद नाज़रीन, कल इंशाअल्लाह ताला नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अपने मेज़बान ख़ावर अज़ीम कादरी को इजाज़त दीजिएगा और अब खूबसूरत कलाम आप समाअत फरमाएँगे। Oh, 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 oh
कुछ नहीं मांगता, शाहों से ये शैदा कुछ नहीं मांगता, शाहों से ये शैदा तेरा इसकी दौलत है फकत नक्शे कफे पा दौलत है फकत नक्शे कफे पा तेरा। अगर साथ न होता तेरा मैं तो मर जाता, अगर साथ न होता तेरा कुछ नहीं मांगता। लोग कहते हैं कि साया तेरे पैकर का न था, कहता हूँ जहाँ भर पे है साया तेरा, मैं तो कहता हूँ जहाँ भर पे है साया तेरा ये तेरा करम, पूरे पद से जो खड़ा हूँ तो है ये तेरा करम, मुझको झुकने नहीं देता है सहारा तेरा, मुझको झुकने नहीं देता है सहारा तेरा। फलस्तीन में आ
دین میں آ راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا اس کی دولت ہے فقط نقش کفِ پاک